नमस्कार, आशा हृदय का नमन। मैं नंदिता मांझी शर्मा, मुंबई महाराष्ट्र से। ये सम्मानित मंच डिवाइन मेलोडीज के प्रोग्राम तहजीब में आप सभी का स्वागत करती हूँ। इस प्रोग्राम के संस्थापक आदरणीय किशन सेठी जी का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने इस सम्मानित मंच को हमें प्रदान किया और हम सब हिंदी प्रेमियों को के उत्थान के लिए सदैव तत्पर हैं। देखी है मैंने एक कांच की दुनिया, द्वेष अहंकार भरे आज की दुनिया। देखी है मैंने एक कांच की दुनिया, द्वेष अहंकार भरे आज की दुनिया। भलाई के चोले में छिपे खुदगर्जी के पुतले, भलाई के चोले में छिपे खुदगर्जी के पुतले। खो गई जाने कहां राम के सांच की दुनिया, खो गई जाने कहां राम के सांच की दुनिया। बदल रही है मानवता अब रंग रूप, बदल रही है मानवता अब रंग रूप। क्या बात, रोज दिखते हैं स्वार्थी मंसूबों के छाव धूप। बदल रही है मानवता अब रंग रूप, रोज दिखते हैं स्वार्थी मंसूबों के छाव धूप। छलावे के जाने कितने मदारी मौजूद यहाँ, छलावे के जाने कितने मदारी मौजूद यहाँ। चमचमाते पोशाकों में सज रहे हैं अंधकूप, चमचमाते पोशाकों में सज रहे हैं अंधकूप। सुझाव लेना अब कहां किसी को गवारा है, सुझाव लेना अब कहां किसी को गवारा है। जिसे देखो संग रखता अहम का पिटारा, संग रखता अहम का पिटारा। सुझाव लेना, धन्यवाद धन्यवाद, आप सभी का शुक्रिया। सुझाव लेना अब कहां किसी को गवारा है, जिसे देखो संग रखता अहम का पिटारा है। वो कश्तियां हैं जो झूमती हैं सतह पर सदा, वो कश्तियां हैं जो झूमती हैं सतह पर सदा। वरना जंजीरों का ठिकाना, वरना जंजीरों का ठिकाना तो बस किनारा है, जंजीरों का ठिकाना तो बस किनारा है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का जो भी यहाँ पर सम्मानित श्रोतागण बैठे हुए हैं। मैं आप सभी को एक और कविता समर्पित करती हूँ जो पिता के ऊपर आधारित है, और आशा करती हूँ मेरी कविता से आप सभी को पिता की वो छवि नजर आएगी जो हम सभी ने अनुभव किया है। धन्यवाद, शुक्रिया। हाँ वो पिता है, हाँ वो पिता है जो दर्द सहकर भी सदा मुस्कुराए, जो दर्द सहकर भी सदा मुस्कुराए, पीड़ा में होकर भी हिम्मत दिखाए। सारे घर का जिम्मा अपने कंधों पर रख, सारे घर का जिम्मा अपने कंधों पर रख, परिवार का नेतृत्व कर सही पथ दिखाए। ढलती उम्र में भी परिवार का रहे सहारा, ढलती उम्र में भी परिवार का रहे सहारा। जवान पीढ़ी को दे अपने अनुभव का पिटारा। शुक्रिया। ढलती उम्र में भी परिवार का रहे सहारा, और जवान पीढ़ी को दे अपने अनुभव का पिटारा। जो डगमगाने लगे गलत राहों की ओर कदम, जो डगमगाने लगे गलत राहों की ओर कदम, अपने ज्ञान के पतवार से सबको दिखाए किनारा। अपने ज्ञान के पतवार से सबको दिखाए। हाँ वो पिता है जो है पूर्वजों की अनमोल परंपराओं का दाता। हमारे परंपराओं का ज्ञान हमें अपने पिता से ही मिलता है या उनके पिता से मिलता है। जो है पूर्वजों की अनमोल परंपराओं का दाता, जिसको आगामी दुविधाओं का भान भी हो जाता है। जो है पूर्वजों के अनमोल परंपराओं का दाता, और जिसको आगामी दुविधाओं का भान भी हो जाता। जूझता रोजमर्रा की चुनौतियों से वे बच्चों की खातिर, जूझता रोजमर्रा की चुनौतियों से वो बच्चों की खातिर। खुद को बिगड़ा कर बच्चों का स्वर्णिम भविष्य है बनाता। क्या बात, खुद को बिगड़ा कर बच्चों का स्वर्णिम भविष्य है बनाता। हाँ वो पिता है, और पिता की दायित्वों को जो निभा रहे हैं, बड़े भाई बड़ी बहने माताएं जो पिता के दायित्वों को अपने हाथों में लेती हैं, जब परिवार मुसीबतों में आता है, वो सभी पिता समान। धन्यवाद, और सभी श्रोतागणों का मैं धन्यवाद करती हूँ जिन्होंने
बड़े संयमता के साथ हम सभी को यहाँ सुन रहे हैं और हम सभी को उत्साहवर्धन कर रहे हैं। आप सभी को नमन है, नमस्कार। और हमने इस वर्ष हमारे भारत की कंठ कोकिला को खोया है, तो मैं उनको समर्पित करती हूँ अपनी एक कविता, भारत रत्न लता मंगेशकर। अमूल्य सूरत बहुमूल्य सीरत की धनी, अमूल्य सूरत बहुमूल्य सीरत की धनी, व्यक्तित्व अलौकिक जैसे साक्षात ईश्वर। अमूल्य सूरत बहुमूल्य सीरत की धनी, व्यक्तित्व अलौकिक जैसे साक्षात ईश्वर, सौम्यता मधुरता की परिपूर्ण से परिपूर्ण वो पार्श्व गायिका। सौम्यता सरलता से परिपूर्ण वो पार्श्व गायिका, भारत की है कंठ कोकिला लता मंगेशकर। भारत की है कंठ कोकिला लता मंगेशकर, सदैव ही हमारे हृदय में रहेंगी। माँ सरस्वती की परम प्रिय वो वरद पुत्री, माँ सरस्वती की परम प्रिय वो वरद पुत्री, कंठ में उनके सात सुरों का वास है। माँ सरस्वती की परम प्रिय वो वरद पुत्री, कंठ में उनके सात सुरों का वास है। संगीत धार बहती उनकी धमनियों में, संगीत धार बहती उनकी धमनियों में, सुरों में ही जीवन उनका सुरों से ही श्वास है। सुरों में ही जीवन उनका सुरों से ही श्वास है। मैं मानती हूँ कि जब तक सुर है तब तक लता मंगेशकर जी की का नाम अमर रहेगा। दीनानाथ जी की वो प्रथम लाडली, दीनानाथ जी की वो प्रथम पुत्री थी, दीनानाथ जी की वह प्रथम लाडली, भाई बहनों की वो मातुल्य अग्रजा। दीनानाथ जी की वह प्रथम लाडली, भाई बहनों की वो अग्रजा, मातुल्य अग्रजा। भाव बंधन के रोचक पात्र लतिका से, भाव बंधन एक नाटक था उसका पात्र था लतिका। भाव बंधन के रोचक पात्र लतिका से प्रभावित होकर हेमा से बनी लता, प्रभावित होकर हेमा से वो बनी लता। फिल्मी गैर फिल्मी गानों को गुनगुनाकर, फिल्मी गैर फिल्मी गानों को गुनगुनाकर पहचान उन्होंने अपनी स्वयं ही बनाई है। और अल्प आयु में ही गायन के विशाल क्षेत्र में, अल्प आयु में ही गायन के विशाल क्षेत्र में अपनी सुरमई दुनिया क्या खूब बसाई है। धन्यवाद आप सभी का। आगे की पंक्तियाँ, नन्हे स्वर में गीत गुनगुनाने वाली लता, नन्हे स्वर में गीत गुनगुनाने वाली लता, भविष्य की महान स्वर मृदुला बनी। नन्हे स्वर में गीत गुनगुनाने वाली लता, भविष्य में महान, भविष्य की महान स्वर मृदुला बनी। बाबा की दिखाई राह पर चलती गई, बाबा की दिखाई राह पर चलती गई, निष्ठा लगन धैर्य से वो भारत कोकिला बनी, निष्ठा लगन धैर्य से वो भारत कोकिला बनी। सर्वस्व समर्पित कर जगत में नाम भी कमाया, सर्वस्व समर्पित कर जगत में नाम भी कमाया, बाबा की इस बेटी ने बाबा का फर्ज भी निभाया। सर्वस्व समर्पित कर जगत में नाम भी कमाया, बाबा की इस बेटी ने बाबा का फर्ज भी निभाया। अनेकों बार टूटी पर हौसलों को बुलंद किया, अनेकों बार टूटी पर हौसलों को बुलंद किया, तिनका तिनका जोड़ा, तिनका तिनका जोड़ा, और विश्व कीर्तिमान बनाया, और विश्व कीर्तिमान बनाया। लता दीदी के वाणी में, शुक्रिया, लता दीदी के वाणी में जादूगरी है ऐसी, लता दीदी के वाणी में जादूगरी है ऐसी, जो सुने वो क्षण भर में मंत्रमुग्ध हो गई। जो सुने लता दीदी के वाणी में जादूगरी है ऐसी, जो सुने वो मंत्रमुग्ध हो गए। शेवंती पुत्री के मधुर स्वरों के आलापों से, शेवंती पुत्री के मधुर स्वरों के आलापों से भावुक हुआ पूरा भारत, भावुक हुआ पूरा भारत, नेहरू जी तक रो गए। उतार चढ़ाव भरा जीवन, उतार चढ़ाव भरा जीवन उन्होंने हंसते हंसते जिया, उतार चढ़ाव भरा जीवन उन्होंने हंसते हंसते जिया, मिथ्या हितेशियों के द्वारा धोखे से विष भी पिया। पर परिस्थितियों के विपरीत उन्होंने अपनी पहचान उकेरी, परिस्थितियों के विपरीत उन्होंने अपनी पहचान उकेरी। जीवन के फटे पन्नों के को संबल के धागों से सिया, जीवन के फटे पन्नों को संबल के धागों से सिया। तमाम अटकलें लगी, तमाम अटकलें लगी पर गौरव न फटने दिया, तमाम अटकलें लगी पर गौरव न फटने दिया, सब्र का घूंट पीकर मुसीबतों को छकने दिया।
रुकी भी चली भी और चल चल कर थकी भी, रुकी भी चली भी और चल चल कर थकी भी, घायल हुए तलवे मगर कदमों को ना हटने दिया, घायल हुए तलवे मगर कदमों को ना हटने दिया। भारत की शान को दीदी नाम का संबोधन मिला, भारत की शान को दीदी नाम का संबोधन मिला, उनके मधुमिश्रित स्वर सुरों से सुर जगत का आंगन किया। भारत की शान को दीदी का संबोधन मिला, उनके मधुमिश्रित स्वरों से सुर जगत का आंगन खिला। हजारों गाने सजे सुर साम्राज्ञी के मधुर कंठ से, हजारों गाने सजे सुर साम्राज्ञी के मधुर कंठ से, लता मंगेशकर के रूप में भारत को बहुमूल्य कुंदन मिला। और अंतिम चार पंक्तियों के साथ मैं अपनी कविता को विराम कर देती हूँ। विश्व ना भूलेगा कभी लता मंगेशकर के स्वरों को, विश्व ना भूलेगा कभी लता मंगेशकर के स्वरों को, सुरों की वो अमर ज्योत्सना जिसने भर दिया घरों को, सुरों की वो अमर ज्योत्सना जिसने भर दिया घरों को। वाह, विश्व ना भूलेगा कभी लता मंगेशकर के स्वरों को, सुरों की वो अमर ज्योत्सना जिसने भर दिया घरों को, मौन मूक हृदयों को अपने वाणी से वाचाल बनाया, मौन मूक हृदयों को अपने वाणी से वाचाल बनाया, अपने सुरों की चेतना से प्राणमय किया खंडरों को, प्राणमय किया खंडरों को। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का, बहुत बहुत धन्यवाद। लता तो बसी है भोर के आह्लाद में, लता तो बसी है भोर के आह्लाद में, संध्या के प्रहलाद में, लता तो बसी है भोर के आह्लाद में, संध्या के प्रहलाद में, कलरव करती अटखेलियों में, कल्पनाओं के उन्माद में। लता तो सुर सरिता की वो अनावृत बढ़ती बेल है, लता तो सुर सरिता की अनावृत बढ़ती अमर बेल है, अनंत काल तक लिपटी रहेंगी सात सुरों के नाद में, अनंत काल तक लिपटी रहेंगी सात सुरों के नाद में। जय हिंद जय हिंदी।